कार चोरों का गैंग कितनी सारी कारें चुरा कर भाग रहा है। मैं इनका पापड़ बना दूंगा। लेकिन देखने से पहले मुझे नजरअंदाज मत करना। मेरा एक छोटा सा काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जाते जाते कमेंट में अपना नाम लिख दें। चलिए अब मैं इनका पापड़ बना देता हूँ।